ಉತ್ತೇಜಿನಿಂದ ಚಂದೆ ಆಯರಿಯ ಛಾಯ ಸಾಹುಗಣೆ ವಂದಿಯ ಸಮ್ಮತ್ತಂಸಣ ಚರಿತ ಲಧ್ಯಂ ಪರುವೇನು. ನಿಮಿಚಂದ್ ಸಿದ್ಧಾಂತ ಚಕ್ರವರ್ತಿ ಆಚಾರ್ಯನೇ ಲಬ್ಧಿಸಾರ ಗ್ರಂಥ ಕಿ ರಚನಾ ಕೀ ಹೇ ಔರ್ ಉಸಿ ಕೆ ಆಧಾರ ಸೆ ಹಮ್ ಯಹಾಂ ಪಾಂಚ್ ಲಬ್ಧಿ ಕಾ ಸ್ವರೂಪ ದೇಖ್ನೆ ಜಾ ರಹೇ ಹೈ. ಲಬ್ಧಿಸಾರ ಭೂಮಿಕಾ ಮೇ ಹಿ ಪಂಡಿತ್ ಟೋಡರಂಗಲ್ ಜಿ ನೇ ಪೂರ್ವ ಜೋ ಕರ್ಮಕಾಂಡ ಮೇ ಸಮಝಾಯಾ ವಿಷಯ ಉಸಿ ಕೋ ಥೋಡಾ ಪ್ರಸಂಗಾನುರೂಪ ಯಾ ಯಹಾಂ ಸಮಝನಾ ಅವಶ್ಯಕ ಹೈ ಇಸ್ಲಿಯೆ ಕರ್ಮೋ ಕಿ ಕುಛ ಅವಸ್ಥಾಂ ಕಾ ಯಹಾಂ ಉನ್ಹೋನೆ ವರ್ಣನ್ ಕಿಯಾ ಉಸ್ಕಿ ಚರ್ಚಾ ಕಿ ಹಮ್ ಭಿ ಉಸ್ಕೋ ದೇಖ್ ಕೆ ಆಗೆ ಬಢೇಂಗೆ ಕ್ಯೋಕಿ ಪಂಚಲಬ್ಧಿ ಕೆ ವಿಷಯ ಮೇ ಆಗೆ ಜಬ್ ಲಬ್ಧಿಯೋ ಕಾ ಪ್ರಸಂಗ ಆಯೇಗಾ ತೋ ಉಸ್ಮೇ ಕರ್ಮೋ ಕೆ ನಾಮ ಔರ್ ಉನ್ಕಿ ಕ್ಯಾ ಕ್ಯಾ ಅವಸ್ಥಾಯೆ ಹೋತಿ ಹೈ ಉಸ್ಕಾ ವರ್ಣನ್ ಆನೆ ವಾಲಾ ಹೈ ಇಸ್ಲಿಯೆ ಪಹಲೆ ಸೆ ಹಿ ಉಸ್ಸೆ ಹಮ್ ಥೋಡೆ ಪರಿಚಿತ ಹೋಕರ್ ಆಗೆ ಬಢೇಂಗೆ. ತೋ ಯಹಾಂ ಹಮ್ನೆ ದೇಖಾ ಹೈ ಕಿ ಹರ್ ಸಮಯ ಪುರಾಣೆ ಕರ್ಮೋ ಕಾ ಉದಯ ಹೋತಾ ಹೈ ಜೀವ ನಯೆ ನಯೆ ಮೋಹರಾಗ ದ್ವೇಷ ಕೆ ಪರಿಣಾಮ ಕರ್ತಾ ಹೈ ಔರ್ ಫಿರ್ ನಯಾ ನಯಾ ಕರ್ಮ ಕಾ ಬಂದ ಹೋತಾ ರಹತಾ ಹೈ. ತೋ ಯೇ ಜೋ ಕರ್ಮ ಕಾ ಬಂದ ಹೋ ರಹಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಹಿ ಚಾರ್ ಅಲಗ ಅಲಗ ಅಪೇಕ್ಷಾಂ ಸೆ ಬತಾಯೆ ಹೋತೆ ಎಟ್ ಎ ಟೈಮ್ ಸಮಯ ಏಕ ಹಿ ಸಮಯ ಮೇ ಜೋ ಬಂದ ಹುವಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಹಮ್ನೆ ಚಾರ್ ಪದ್ಧತಿ ಸೆ ಉಸ್ಕಾ ವರ್ಣನ್ ಕಿಯಾ ಕಿ ಜೋ ಪ್ರಕೃತಿಯಾ ಬಂತಿ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಪ್ರಕೃತಿ ಬಂದ ಕಹಾ ಜಿತ್ನೆ ನಂಬರ್ ಆಫ್ ಪರಮಾಣು ಬಂತೆ ಉಸ್ಕೋ ಪ್ರದೇಶ ಬಂದ ಕಹಾ ಔರ್ ಫಿರ್ ಉಸ್ಮೇ ಕಿತ್ನಿ ಸ್ಥಿತಿ ಪಡ್ತಿ ಉಸ್ಕೋ ಸ್ಥಿತಿ ಬಂದ ಕಹಾ ಔರ್ ವೋ ಕ್ಯಾ ಫಲ್ ದೇಗಾ ಉಸ್ಕೋ ಕಹೆಂಗೆ ಅನುಭವ ಕಾ ಬಂದ. ಇಸಿ ಕೆ ಬಾರೆ ಮೇ ಜೋ ಕುಛ ಕನ್ಫ್ಯೂಜನ್ ಕುಛ ಪ್ರಶ್ನ ಹೈ ತೋ ಯಹಾಂ ಪ್ರಶ್ನ ಯೆ ಹೈ ಪ್ರದೇಶ ಮೇ ಪರಮಾಣು ಆತೆ ಹೈ ಔರ್ ಪ್ರಕೃತಿ ಮೇ ಯಹ ಕೌನ್ ಸಾ ದ್ರವ್ಯ ಹೈ ಔರ್ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಕೈಸೆ ಹೈ ಯಹ ಸಮಝಾಯಿಯೆ ಕ್ಯಾ ಕಹನಾ ಚಾಹತೆ ಹೈ ದೇಖೋ ಹಮ್ನೆ ಕ್ಯಾ ದೇಖಾ ಜೀವ ಕೆ ಪ್ರದೇಶೋ ಮೇ ಉಸ್ಕೆ ರಾಗ ದ್ವೇಷ ಹೋ ರೇ ಕಿ ಅಪ್ನೆ ಬಾಹರ್ ಭಿ ಹೋತೆ ಥೋಡೆ ಸೆ ಹಾಂ ಥೋಡೆ ಸೆ ಬಾಹರ್ ಹೋತೆ ಥೋಡೆ ಅಂದರ್ ಹೋತೆ ಜೀವ ಕ್ಯಾ ಜಿತ್ನೆ ಪ್ರದೇಶ ಹೈ ಆತ್ಮ ಪ್ರದೇಶ ವಹೀ ಪರ್ ಉಸ್ಕೆ ಪರ್ಯಾಯ ಹೋ ರೇ ರಾಗ ದ್ವೇಷ ಭಿ ವಹೀ ಪರ್ ಹೋ ರೇ ತೋ ಉತ್ತರೇ ಹಿ ಆಕಾಶ ಕೆ ಪ್ರದೇಶೋ ಮೇ ಸ್ಥಿತ ಜೋ ಕಾರ್ಮಾಣು ವರ್ಗಣಾಯ ಹೈ ತೋ ಉಸ್ಮೇ ಭಿ ಯೋಗ್ಯತಾ ಹೈ ನಾ ಕರ್ಮರೂಪ ಪರಿಣಮನೆ ಖಚೋ ಖಚ ಪಡಿ ಹೈ ಅನಂತ ಅನಂತ ಮನ್ ತೋ ಉಸ್ಮೇ ಸೆ ಕುಛ ಕರ್ಮರೂಪ ಹೋನೆ ಕೆ ಯೋಗ್ಯ ಹೈ ಉಸ್ ಸಮಯ ಜೀವ ಕೆ ಯಹಾಂ ಪರಿಣಾಮ ನಿಮಿತ್ತ ಹೈ ಔರ್ ವಹಾಂ ಕರ್ಮ ಕಿ ಅವಸ್ಥಾ ಉಸ್ಕೆ ಅಪ್ನೆ ಮೇ ಹೋತಿ ಹೈ ತೋ ಕ್ಯಾ ಹೋತಾ ಹೈ ವೋ ಕಾರ್ಮಾಣು ವರ್ಗಣಾಯ ವೋ ಕರ್ಮರೂಪ ಪರಿಣಮಿತ ಹೋತಿ ಹೈ ಔರ್ ಕರ್ಮರೂಪ ಹೋಕರ್ ಜೀವ ಕೆ ಪ್ರದೇಶೋ ಮೇ ಕುಛ ಕಾಲ ತಕ್ ವಹಾಂ ವಹಿ ಬನಿ ರಹೇಗಿ ಪುರಾಣೆ ಕರ್ಮೋ ಕೆ ಸಾಥ್ ಆಕರ್ ಜುಟ್ ಜಾಯೇಗಿ ಉಸ್ಕೋ ಹಮ್ ಕಹತೆ ಕರ್ಮ ಕಾ ಬಂಧ ಹುವಾ. ತೋ ಯಹಾಂ ಕರ್ಮ ಕಾ ಬಂಧ ಹುವಾ ತೋ ಯೇ ಕಾರ್ಮಾಣು ವರ್ಗಣಾಯ ತೋ ರಾ ಮಟೀರಿಯಲ್ ಥಾ ಉಸ್ಕಾ ವೋ ಕರ್ಮರೂಪ ಹುವಾ ತೋ ಕೌನ್ಸೆ ಕರ್ಮರೂಪ ಹುವಾ ಅಭಿ ಹಮ್ ಉನ್ಕೆ ನಾಮ ದೇಖನೆ ಜಾ ರಹೇ ಜ್ಞಾನಾವರಣ ಹುವಾ ಕೆ ದರ್ಶನಾವರಣ ಹುವಾ ಕೆ ಮೋಹಿನಿ ಹುವಾ ತೋ ಉಸ್ಕೋ ಕಹೆಂಗೆ ಹಮ್ ಪ್ರಕೃತಿ ಬಂಧ. ಅಬ್ ಉಸ್ಮೇ ಕಿತ್ನೆ ಪರಮಾಣು ಕಿಸ್ಮೇ ಬಂಟ್ವಾರಾ ಭಿ ಹೋತಾ ಹೈ ಅಟ್ ಎ ಟೈಮ್ ಕಿತ್ನಾ ಟೋಟಲ್ ಆತಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಭಿ ಹಮ್ ಕಹೆಂಗೆ ಯೇ ಸಮಯ ಪ್ರಬದ್ಧ ನಂಬರ್ ಆಫ್ ಪರಮಾಣು ವೋ ಭಿ ಹೀನಾಧಿಕ ಕೈಸೆ ಹೋಗೆ ಜಹಾಂ ಯೋಗ ಜೀವ ಕಾ ಜಾದಾ ಹೈ ವಹಾಂ ನಂಬರ್ ಆಫ್ ಪರಮಾಣು ಅಧಿಕ ಜೋಡೇ ಜಹಾಂ ಯೋಗ ಕಮ್ ಹೈ ವಹಾಂ ವೋ ಪರಮಾಣು ಕಮ್ ಆಯೇಗೆ ಜಿಸೆ ಯೋಗ ದುಗುಣಾ ಹುವಾ ತೋ ಜೋ ಪೂರಾ ಲಾಟ್ ಹೈ ಜಿಸ್ಕೋ ಹಮ್ ಸಮಯ ಪ್ರಬದ್ಧ ಕಹತೆ ಏಕ ಸಮಯ ಮೇ ಬಂಧನೆ ವಾಲಾ ಉಸ್ಕೋ ಕಹೆಂಗೆ ಸಮಯ ಪ್ರಬದ್ಧ ವೋ ಭಿ ದೋ ಗುಣಾ ಹುವಾ ಯೋಗ ದಸ್ ಗುಣಾ ಹೋ ಜಾಯ ತೋ ಸಮಯ ಪ್ರಬದ್ಧ ಭಿ ದಸ್ ಗುಣಾ ಹುವಾ ಯೋಗ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ಗುಣಾ ಹೋ ಜಾವೆ ತೋ ಸಮಯ ಪ್ರಬದ್ಧ ಭಿ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ಗುಣಾ ಜಾದಾ ಹೋಗಾ ಯೇ ಯೋಗ ಸೆ ಉಸ್ಕಾ ನಿಮಿತ್ತ ಬಂತಾ ಹೈ ಬಸ್ ಇತ್ನಿ ಬಾತ್ ಪನ್ ಜೋ ಜ್ಞಾನಾವರಣಾದಿ ಹುವೆ ಹೈ ವೋ ಕುಛ ನಂಬರ್ ಪರಮಾಣು ಸೆ ಯೇ ತೋ ಬನಾ ಹೈ ನಾ ವೋ ಕರ್ಮ ಉಸ್ಕಾ ನಾಮ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಹಮ್ ಕಹೆಂಗೆ ಪ್ರಕೃತಿ ಬಂಧ ಔರ್ ಹರೇಕ್ ಮೇ ಕಿತ್ನೆ ಕಿತ್ನೆ ಪರಮಾಣು ಆಯೆ ಉಸ್ಕೋ ಹಮ್ ಕಹೆಂಗೆ ಪ್ರದೇಶ ಬಂಧ ಯೇ ತೋ ಕ್ಲಿಯರ್ ಹುವಾ ಯೇ ಉಸ್ಕಾ ಸ್ವರೂಪ ಹೈ. ಏಕ ಪ್ರಶ್ನ ಹೈ ಕರ್ಮ ಜೈಸೆ ದೂಸರೆ ಗತಿ ಮೇ ಸಾಥ್ ಮೇ ಜಾತೆ ಹೈ ವೈಸೆ ವಿಶ್ರ ಸೋಚೆ ಭಿ ಸಾಥ್ ಮೇ ಜಾತೆ ಹೈ ಕಿ ನಹೀ ಹಮ್ನೆ ತೋ ಅಭಿ ವಿಶ್ರ ಸೋಚೆ ಕಾ ವಿಷಯ ನಿಕಾಲಾ ನಹೀ ಪರಂತು ಆಪ್ಕಾ ಪ್ರಶ್ನ ಹೈ ತೋ ಹಮ್ ಉಸ್ಕಾ ಉತ್ತರ ದೇಂಗೆ. ಹಮ್ನೆ ತೋ ಅಭಿ ಬಾತ್ ದೇಖಿ ಕಿ ತೋ ಏಕ ಏಕ ಇನ್ನೇ ಕಿತ್ನೆ ಕರ್ಮ ಪರಮಾಣು ಜೀವ ಕೆ ಸಾಥ್ ಬಂತೆ ಅನಂತಾನಂತ ಅವ ಏಕ ಏಕ ಕರ್ಮ ಏಕ ಸಮಯ ಮೇ ಔರ್ ಸತ್ತಾ ಮೇ ಪಡೆ ಉಂಟು ಬಾತ್ ಜುದಿ ಹೈ ತೋ ಏಕ ಏಕ ಕರ್ಮ ಪರಮಾಣು ಕೆ ಸಾಥ್ ಇಸ್ ವಿಶ್ವ ಮೇ ಜೀವ ಕಿತ್ನೆ ದೇಖೆ ಹಮ್ನೆ ಅನಂತ ತೋ ಜೀವ ರಾಶಿ ಕಹತೆ ಉಸ್ಕೋ ಜೀವೋ ಕಿ ಜೋ ಸಂಖ್ಯೆ ಉಸ್ಕೋ ಜೀವ ರಾಶಿ ವಾಲಾ ಅನಂತ ಕಹತೆ ಕ್ಯೋಕಿ ಅನಂತ ಭಿ ಅನಂತ ಪ್ರಕಾರ ಕೆ ಹೈ
तो जीव राशि वाला जो अनंत है उससे भी अनंत गुणे संख्या में इतने परमाणु एक एक कर्म पार्टिकल के साथ जुड़े हुए होते हैं, जीव के परिणाम के कारण नहीं, वो उसके अपने स्निग्ध रुक्ष के कारण। नहीं समझे? ये तो अपने क्रीम तो आपने लगाई और आते समय धूल उसमें चिपक गई, आपने तो नहीं लगाई थी ना। ऐसे कर्म तो जीव के परिणामों के कारण बन गए, पर वो कर्मों के साथ जो चिपके हुए है वो तो उसकी स्निग्धता रुक्षता है, वो तो पुद्गल का स्वभाव है, स्वाभाविक उसका परिणमन है। उसके कारण ऐसे कर्म तो अनंत है और वो विश्रसोपचय का गठ्ठा वो भी अनंत अनंत का है, वो भी जीव के प्रदेशों में वहीं पर पड़ा है, तो इसको कहते हैं विश्रसोपचय। हाँ, ये विश्रसोपचय भी वहाँ जीव के साथ जाएंगे, पूरा लौट का लौट जाएगा। हाँ, उसका एक पूरा स्कंद बन जाता है, कर्मों का उसका विश्वसोप जुदा, तेजस का उसका विश्वसोपचय जुदा, अब अभी औदारिक शरीर है उसका विश्वसोपचय जुदा। ये सारा इतना परमाणुओं का गठ्ठा लेकर ये जीव बेचारा अकेला। शास्त्र में उसको कांवड़िया की उपमा दी है, कांवड़िया समझते, वो कांवड़ लेके जाता है ना, उसमें क्या होता है बोझा, वो बोझा यहाँ से वहाँ वहाँ से वहाँ ढोता है। ऐसे ये जीव क्या कर रहा है, ये कर्मों का ये सब पर बोझा ढो रहा है, यहाँ से वहाँ वहाँ से वहाँ, इस गति से वहाँ उस गति से वहाँ चल रहा है उसकी गाड़ी, थकता नहीं है। अब ये प्रश्न है, आत्म प्रदेशों का कंपन किस तरह होता है? देखो, आत्म प्रदेशों का कंपन का अर्थ क्या होता है यहाँ पर, पहले में पहले नाम कर्म, कौन सा शरीर नाम कर्म का उदय चल रहा है, तो उदय में जीव में शक्ति उत्पन्न होती है, कौन सी, कर्माकर्षण शक्ति, उस शक्ति को भाव योग कहते हैं। और ये जो योग है शक्ति का, वो संपूर्ण आत्म प्रदेशों में, उसका एक भी प्रदेश ऐसा बाकी नहीं है कि जिसमें ये योग नहीं है, ये शक्ति को भाव योग कहते हैं। और वहां पर प्रदेशों का जो कंपन होता है उसको द्रव्य योग कहते हैं। तो ये प्रदेशों के कंपन और ये जो भाव योग द्रव्य योग के कारण क्या होता है, कर्म के परमाणु और शरीर के परमाणु आकर वहीं उस प्रदेशों में आकर वहाँ रुकते हैं, कहो वो चपक जाते हैं, कहो उसके कर्म रूप होते हैं, कहो एक ही बात है। तो ये है आत्म प्रदेशों का कंपन, और आत्म प्रदेशों का जो परिस्पंदन जो कहेंगे, घूमना जो कहेंगे, वो बात अलग है। योग तो सर्वात्म प्रदेशों में, हमने पिछले शिविर में बहुत चर्चा की थी, कोई ऐसा मानते हैं कि बीच में रुचक प्रदेश है आठ, उसमें कर्मबंध नहीं होता है, उसमें घूमना नहीं है, परंतु योग सर्वत्र है, सर्वात्म प्रदेशों से कर्म का बंध होता है। अब उस पर अधिक चर्चा नहीं करेंगे, वो यहाँ हो गई है। दूसरा एक प्रश्न है, क्या प्रकृति बंध में कषाय भी कारणभूत नहीं हो सकती? जैसे कि हम स्थूल रूप से कहते हैं कि मायाचारी के परिज्ञान में परिणाम में तिर्यंच गति प्राप्त होगी, या अति क्रोध करने से नरकायु का बंध होगा। यहाँ जो योग कहा था ना, योग से होता है, पर योग कौन सा है, वो शुभ योग अशुभ योग कहेंगे। वो शुभ योग यानी शुभ परिणाम के साथ वाला योग है, वो परिणाम के साथ वाला जो योग है, परंतु वो प्रकृति बंध का कारण योग ही कहने में आएंगे। और वो योग में भी सकषाय योग अषाय योग मिश्र योग या शुभ योग अशुभ योग ऐसा भेद करते जो मोक्ष मार्ग प्रकाशक ने बताया, तो उसके अभी हम चर्चा करेंगे। पहले प्रकृतियों के नाम वगैरह देखेंगे और उसके आगे हम चर्चा बढ़ाएंगे। देखो, ये दो नंबर का चार्ट है, इसमें जो प्रकृति के भेद बताए हैं, ये जो भेद बंध में उदय में सत्ता में जहाँ जो है उसको जानना, ये प्रकृतियों के भेद कौन कौन से है, तो हमने पहले देखा था ये जो मूल प्रकृति और उत्तर प्रकृति कहते हैं। मूल प्रकृति का अर्थ क्या है, मेन डिवीजन कर्मों के, और उत्तर प्रकृति यानी उसके और सब डिविजन्स। तो ये जो नाम यहाँ लिखे हैं, पहले में पहले कर्मों के दो भेद यहाँ बताए, कौन से दो भेद बताए यहाँ पर, घाती कर्म और अघाती कर्म। देखो जरा बोर्ड पर देखना, कर्म प्रकृतियाँ 148 बताई है और ब्रैकेट में 122 भी बताई, उसका कारण बताएंगे बाद में। तो ये घाती कर्म कितने हैं और अघाती कर्म कहते हैं, देखो घाती और अघाती मूल दो भेद किए किसके,
जो कर्म है वो दो प्रकार के, घाती कर्म और अघाती कर्म। उसके नाम से ही उसका स्वरूप ख्याल में आता है। घाती का अर्थ क्या है? वो घात करता है। किसका? आत्मा का। आत्मा नष्ट हो जाता है तो गुणों का, गुणों का यानी गुण कम हो जाते हैं। पर्याय का स्वभाव का घात कोई करेगा तो स्वभाव नष्ट होगा, तो जीव स्वभाव रहित हो जाएगा। बराबर है ना? देखो, जीव अपने पर्याय रूप से परिणमित हो रहा है। उसका स्वभाव क्या है? तो केवल ज्ञान केवल दर्शन उसका स्वभाव है। वो सभी अनंत गुणों का जो अमर्यादित विकास है उसका स्वभाव में पड़ा है। परंतु अभी किस रूप से परिणमित हो रहा है, जीव की अवस्था कैसी चल रही है, ये तो बहुत अल्प ज्ञान रूप से परिणमित हो रहा है, राजद्वेष रूप से परिणमित हो रहा है, वो उसकी पर्याय अपने से हो रही है। उसकी जो विभाव रूप परिणति हो रही है, अल्प ज्ञान रूप परिणति हो रही है, पहले ये नक्की करना है कि वो अपने से हो रही है। तो वो उसके अपने से जो परिणमित हो रही है, वहाँ सामने हमने कर्म की तरफ देखा तो कर्म की कौन सी अवस्थाएं चल रही है, तो कहते हैं वहाँ उसकी ये घाती कर्मों की वो उदय रूप जो अवस्था हो रही है। तो हम क्या कहेंगे, ये कर्मों ने जीव का घात किया ना। किसका घात किया? प्रतिपक्ष का। नहीं समझे? ज्ञानावरण, ज्ञान के ऊपर आवरण डालता है, ऐसा हम कहेंगे। वो उसका नाम पड़ा है, पर आवरण डालते हैं अंदर ज्ञान प्रकट है, ऊपर आवरण आया, ऐसा नहीं है। तो ज्ञान स्वयं जीव रूप परिणित हुआ, वहाँ सामने ज्ञानावरण कर्मों की वहाँ उदय रूप अवस्था पाई जाती है। इसको क्या कहेंगे? ये घाती कर्म है। क्यों? इसने जीव के गुणों का घात किया, ऐसा कथन शास्त्र में आएगा। उन गुणों का घात किया उसका अर्थ है गुण की जो सामर्थ्य है वो पर्याय में प्रकट नहीं हुई, वो पूर्ण रूप से अधूरा रूप से जो कुछ है या विभाव रूप से जो कुछ हो रही है, तो हम क्या कहेंगे, ये घाती कर्म है। तो ऐसे घाती कर्म कौन कौन से हैं? वहाँ नाम क्या लिखे? देखो, ये ज्ञानावरण है, दर्शनावरण है, मोनी और अंतराय। ज्ञानावरण उस नाम से ही कि ज्ञान पर आवरण डालता है, हम कहेंगे आवरण डालता है। कथन में कोई दोष नहीं, क्योंकि शास्त्र में कथन करने की ये पद्धति है। पर ऐसा नहीं कि वो जैसे केवल ज्ञान अंदर प्रकट है और ऊपर से आवरण आया, ऐसा नहीं है। जैसे आकाश में सूर्य है और फिर मेघ आते हैं तो पीछे तो सूर्य है, हमें नीचे नहीं दिख, ऐसा नहीं है। पर्याय में प्रकट ही नहीं है। क्यों नहीं है? कर्म के कारण, अपने स्वयं के कारण। पहले ये नक्की करना, फिर ये कर्मों के नाम भले दे दो, हम कहेंगे जीव ने कर्म बांधा, कर्म ने जीव को फल दिया, भले कथन करो, पर मूल हमारी मान्यता नक्की करके फिर ये कथन सुनना और करना। तो ये ज्ञानावरण है, उसके भेद हम बाद में देखेंगे। फिर दर्शनावरण, ज्ञान जो जीव का स्वभाव है, केवल ज्ञान जीव का स्वभाव है, केवल दर्शन। ज्ञान का कार्य है जानना, किसको? स्व पर सब। कितने को जानना? कितना जानना? हाँ, आत्मा को, अकेले को जानना। देखो देखो, जो स्वभाव होता है उसमें कोई लिमिट नहीं होती, मर्यादा नहीं होती। स्व को ही जानता है, पर को नहीं जानता, ऐसी कोई लिमिट नहीं है। और पर में थोड़े ही पर को जानता है, वो सब को नहीं जानता, ऐसा भी नहीं है। केवल वर्तमान को ही जानता है, भूत भविष्य को जानता नहीं, ऐसा भी नहीं है। सामने वाले को जानता है और दूरवर्ती पदार्थों को नहीं जानता, ऐसा भी नहीं है। जो स्वभाव है वो परिपूर्ण होता है, स्वभाव में कोई मर्यादा नहीं होती। हाँ, अभी स्वभाव प्रकट नहीं हुआ है इसलिए हम सब कुछ नहीं जानते, पर हमारे आपका स्वभाव ऐसा ही है, क्योंकि स्वभाव बाद में तैयार नहीं होता। जो जिस वस्तु का स्वभाव है वो अनादि से ही होता है, स्वयं सिद्ध होता है। कभी अनादिकाल पहले स्वभाव तैयार हुआ ऐसा भी नहीं है, तैयार होने की बात ही नहीं है, वो है। उसको स्वयं सिद्ध कहेंगे, स्वयं भू भी नहीं कहेंगे, स्वयं सिद्ध है, वो है और है। तीन काल में कभी उसका नाश नहीं होगा, नया उत्पन्न नहीं होगा, उसी को हम स्वभाव कहते हैं। ये जो स्वभाव परिपूर्ण है, अनादि अनंत है, अरे परिपूर्ण उसका पड़ा है अंदर पर, इसकी जो पर्याय जो प्रकट होती है, अवस्था जिसको हम कहेंगे, प्रत्येक द्रव्य की कोई ना कोई अवस्था हर समय चलती है, उसको हम पर्याय कहते हैं। वो द्रव्य की अपनी स्वयं की अवस्था अपने से होती है। आज प्रवचन में सारा सुना आपने, है ना? ये पंचासी का एक तो बहुत मूलभूत ग्रंथ है कि जिसमें पूरी हमारी जो मिथ्या मान्यता का भूखा हो जाए ऐसा है। तो ये कहते हैं कि ये जो अभी हम जो देखे, घाती का अर्थ क्या हुआ? कर्म, उसकी अपनी अवस्था उसके अपने से है,
और जीव स्वयं अपनी अवस्था हीन रूप वहां हो रही है, तो हम उपचार से क्या कहेंगे? ये कर्म का आवरण आया, ये ज्ञानावरण के कारण जीव के ज्ञान का घात हुआ, दर्शनावरण के कारण जीव के दर्शन का घात हुआ। ये दर्शन क्या होता है? सामान्य अवलोकन। अभी उसकी चर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि दर्शन और ज्ञान के विषय में चर्चा करेंगे तो पूरा एक घंटा भी कम पड़ेगा। अभी तो हम केवल आगे बढ़ेंगे। ये दर्शनावरण भी कर्म का ही नाम। तीसरा नाम क्या लिखा है? मोहनीय। कि ज्ञानावरण और दर्शनावरण में तो हीनता होती है, कुछ प्रकट है परंतु हीन है। अब मोहनीय में क्या होता है? विपरीतता ही हो जाती है। इसलिए वहां दो नाम लिखे। मोहनीय में क्या है? दर्शन। अभी यहाँ जगह कम थी ना, इसलिए दर्शन मोहनीय ऐसा पूरा नाम पड़ा। और चारित्र मोहनीय। तो दर्शन मोहनीय में क्या हो रहा है? यहाँ जो दर्शन है ना, उस शब्द का अर्थ होता है श्रद्धा। ऊपर का जो दर्शन नाम था उसका नाम है वो ज्ञान दर्शन वाला दर्शन, जानन देखन वाला वो दर्शन। और यहाँ जो है वो श्रद्धा, जिसको हम सम्यक कहते हैं, सम्यक दर्शन, मिथ्या दर्शन जो कहते हैं इसको कहेंगे, वो दर्शन मोहनीय का कार्य। श्रद्धा की विपरीतता, मोहनी के उदय में श्रद्धा की विपरीतता हो रही है। और चारित्र मोहनी के उदय में क्या हो रहा है? राग द्वेष के परिणाम हो रहे हैं। अंतराय में क्या होता है? विघ्न आता है। किसमें? वो दान, लाभ, भोग, उपभोग, वीर्य। तो ये कर्म भी पांच प्रकार के। हम अभी फिर चार को देखेंगे। देखो ज्ञानावरण के आगे क्या? पांच। ये जो पांच प्रकार के ज्ञान है ना, उसके आगे आवरण शब्द लगा देना। तो मति ज्ञानावरण, शुद्ध ज्ञानावरण, अवधि ज्ञानावरण, मन परे ज्ञानावरण और केवल ज्ञानावरण। ये अपने अपने प्रतिपक्ष का घात करने में निमित्त है। मति ज्ञानावरण कर्म केवल ज्ञान का घात करेगा कि नहीं करेगा? हाँ, उसके उदय भी नहीं हो रहा है वो बात अलग है। केवल ज्ञानावरण कर्म है वो किसको रोकेगा? वो मति ज्ञान को रोक सकता है? हमें आप केवल ज्ञानावरण का उदय है कि नहीं है, और हमारा मति शुद्ध ज्ञान प्रकट है, ध्यान में आती है ना? अपने अपने प्रतिपक्ष के साथ उसका निमित्त बनता है। दर्शनावरण में नौ लिखे हैं। यहाँ पर नौ में कौन से है? देखो दर्शन गुण की पर्याय याद करना। चक्षु दर्शन, अचक्षु दर्शन, अवधि दर्शन और केवल दर्शन, उसके साथ आवरण शब्द रहते हैं। और पांच कौन से रहेंगे? पांच प्रकार की निद्राएं होती है। एक होती निद्रा, निद्रा निद्रा, प्रचला प्रचला प्रचला, ध्यान। ये अति तीव्र उदय वाली वो निद्राएं होती है। यानी निद्रा का उदय होगा या नहीं होगा, बस जागृत अवस्था है तो निद्रा का उदय नहीं है। और कभी कभी निद्रा का उदय होगा तो ये पांचों निद्रा का उदय एट ए टाइम नहीं होता, एक निद्रा का एट ए टाइम होगा। अब उसके विशेषता में नहीं जाएंगे। अब अंतराय कर्म भी पांच प्रकार का है, वो भी घाती कर्म है। तो ये टोटल कितने हुए हैं? देखो ज्ञानावरण के पांच, दर्शनावरण के नौ, दर्शन होने के तीन। देखो उसमें से मिथ्यात्व अनादि से बंधने वाली प्रकृति, और जब पहली बार समय दर्शन होगा तो मिथ्यात्व प्रकृति में से उसका अनुभाग घटकर दो प्रकृतियां और तैयार होगी, एक सम्य मिथ्यात्व और एक सम्य प्रकृति। वो बंधने वाली नहीं है। जब सम्यक तो प्राप्त होगा तो सत्ता में बन जाएगी। चारित्र मोहनी की 25 है। ये 25 शॉर्ट में बता दें, आपने सुने भी होंगे उसके नाम। तो उसके भाई क्रोध, मान, माया, लोभ, कर्मों के नाम है और जीव के परिणामों के भी नाम है। और उसकी चार जातियाँ अलग अलग बताए। एक होती अनंतानुबंधी, हर एक के साथ वो चौकड़ी लगाना, क्रोध, मान, माया, लोभ की। अप्रत्याख्यानावरण, आवरण शब्द आगे लगाया, प्रत्याख्यानावरण और संवरण। हर एक के क्रोध, मान, माया, लोभ, चार इंटू चार 16 ये हो गए। और नौ को नौ घटाए गए। कौन से? हास्य, रति, अरति, शोक, भय, जुगुप्सा, स्त्री, पुरुष, नपुंसक, ये सारे 25 हो गए। यहाँ तक बात करने, इसके नाम आएंगे जब जिसका प्रकरण आएगा तब हम फिर याद दिलाएंगे आपको। और अंतराय की पांच प्रकृतियाँ होती हैं। कौन सी? दान, अंतराय। अंतराय शब्द लगाना, हमें दान, लाभ, भोग, उपभोग और वीर, ये जीव के गुण हैं। उसके साथ अंतराय शब्द लगा दो तो उसके वो कर्मों के नाम हो जाते। इस तरह से हमने ये सब किसके नाम देखे? घाती कर्मों के नाम देखे। अब दूसरी ओर देखते हैं, अघाती कर्मों को देख लेते हैं। अघाती कर्मों में पहला नाम है वेदनीय, उसमें
सातावेद ने और असातावेद में दो भेद है उसके। आयु चार है, जो चार प्रकार की आयु है जिसको हम कहेंगे नरकायु, तिर्यचायु, मनुष्यायु और देवायु, ये कर्म है, कर्म के ये नाम है। आयु कर्म अलग है और गति नाम कर्म अलग है। गति ये नाम कर्म का भेद है और आयु कर्म जुदे है। आयु कर्म कभी कभी बनता है परंतु बाकी कर्म तो हर समय बनते हैं। ये नाम कर्म है, उसकी बहुत सारी प्रकृतियाँ हैं, 93 है, और उसमें वो शरीर में ही बंधन और संघात को मिला देते हैं तो 5-5, 10 कम हो जाती है। और वर्ण रस गंध स्पर्श ऐसे 20 उसके टोटल भेद करेंगे, उसके बदले 4 में मिला देते हैं तो 16 वो कम हो जाती है। इसलिए कभी 148 को गिनेगा, कभी 122 को गिनेंगे, उस अपेक्षा से यहाँ ब्रैकेट में अलग संख्या लिखी है। तो ये 122 लिखी है परंतु उसमें बंद कितने का होता है कोई बताएगा? किशन जी आप बताएंगे? हमने अभी बताया था दो प्रकृति जो बनती नहीं है, बाद में तैयार होती है, समय प्रकृति और समय मिथ्या, ये बंधने वाली नहीं है। तो बंधने वाली कितनी है? तो 120 प्रकृति बंधने वाली है। हमने नाम कर्म के जो विस्तार है ना उसको छोड़ा था, उसको फिर लेके फिर आगे बढ़ेंगे। उसके पहले हम ये देखते हैं कि इसमें इतना सारा हिसाब है ना, और हम इसको बांध भी रहे हैं तो कब बांधते हैं, क्या बांधते हैं, उसमें पुण्य कहाँ पड़ा है, पाप कहाँ पड़ा है, उसकी भी चर्चा करेंगे। तो हमें ज्ञानावरण, दर्शनावरण, मोहनी और अंतर, इसकी टोटल कितनी लिखी वहाँ पर? 47। तो उसमें से पुण्य प्रकृतियाँ कितनी है ये हमको नक्की करना है। पीछे कहेंगे कोई? मालूम नहीं। हाँ, सभी पाप रूप है। 17 नहीं, सभी पाप रूप है। क्या कहा? घाती कर्म सभी पाप रूप है, ये नक्की हुआ। अब अघाती कर्म में देखते हैं। अघाती कर्म में दो भेद, चार नाम है, हर एक के दो दो भेद है। कैसे? उसमें कुछ प्रशस्त, जिसको हम पुण्य प्रकृति कहते हैं, शुभ प्रकृति प्रशस्त कहते हैं या पुण्य प्रकृति, और दूसरी कौन सी है? अप्रशस्त प्रकृति या पाप प्रकृति। यानी हर एक में दो दो भेद। जैसे हम कहेंगे प्रशस्त में कौन सा है? सातावेदनी आ जाएगी। आयु में क्या आया? देवायु है, तिर्यचायु है, मनुष्यायु है। और फिर नाम में उसको हम शुभ नाम कर्म इतना ही कहेंगे। और गोत्र में देखना है तो उच्च गोत्र जो है वो शुभ प्रकृति। अब पाप प्रकृति देखते हैं। अघाती की पाप प्रकृति कौन सी होगी? वेदनीय में असातावेदनी, आयु में नरकायु, और नाम में अशुभ नाम कर्म, और गोत्र में नीच गोत्र। यहाँ तक समझ में? हमने एक आपको रूल बताया था, हर समय 8 कर्मों का उदय होता ही है। आयु का उदय चल रहा है कि नहीं चल रहा है? कब खत्म होगा? हाँ, मनुष्यायु का भी खत्म होगा जब मरण के समय पर। नेक्स्ट समय में क्या होगा? नई आयु का उदय चालू होगा। तो जीव को बीच में रेस्ट नहीं कुछ, ये जीव लटकता रहता है, कोई ढूंढता है और फिर इधर चक्कर मारता है, कौन रो रहा है देख रहा है, ऐसा कोई नहीं है। यहाँ मनुष्यायु का यहाँ उदय समाप्त होते ही इमीडिएट नेक्स्ट समय में दूसरी नई आयु का उदय चालू हो जाता है। गति का भी उदय चालू होता है, सब कुछ चालू हो जाता है ऑटोमेटिक। चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हर समय हम परिणाम कर रहे हैं, कर्म बांध रहे हैं, वो सारा ऑटोमेटिक रिजर्वेशन भी कर रहा है, कर रहे हैं कौन से आगामी, क्योंकि आपको यहाँ आना है, कोई दिल्ली से आए, कोई हमारे यूएस से आए, कोई लंदन से आए हमारी बहनें, तो आने से पहले कितने कितना क्या क्या सोचना पड़ा, रिजर्वेशन करना है, पासपोर्ट बराबर है कि नहीं, क्यों सीरिया भी देखा कि नहीं देखा है, तो यहाँ आना है तो कहाँ रुकना है, फिर बम्बई में आना है, फिर देवलाली में आना है, तो कितने कितने व्यवस्था करनी पड़ी उनको। और यहाँ हमको कितना व्यवस्था करनी पड़ती है परभो में जाने के पहले, सब कुछ ऑटोमेटिक हो जाता है और कोई उसका हिसाब करने वाला रखने वाला कोई नहीं है। हाँ देखो, अभी ये देख रहे हैं हम, प्रश्न क्या था? उदय 8 रोज का चल रहा है और बंद कितने का कर रहे? 7 या 8। आयु कभी कभी बनती है, मान लेते हैं बंधने की समय की बात करेंगे तो 8 कर्मों का उदय चल रहा है, 8 कर्मों का बंध चल रहा है। तो जीव क्या कर रहा है? शुभ प्रकृति पुण्य कर रहा है, शुभ भाव कर रहा है या अशुभ भाव कर रहा है?
अभी हम सुबह हमने विधान किया, फिर यहाँ प्रवचन सुना गुरुदेव का, फिर हम यहाँ स्वाध्याय कर रहे, ये पाप कर रहे के पुण्य कर रहे, शुभ भाव कर रहे, ये नहीं करो, शुभ भाव कर रहे। तो शुभ भाव करने में कर्म कितने बन रहे? आठ बन। अभी हम आठ को लेकर चल रहे, आठ बन रहे कि नहीं बन रहे? शुभ भाव के काल में आठ कर्म बन रहे। हम आयु को साथ में लेके चल रहे, मान लेते कभी भी बनता है, अंतर्मुल बनते हैं, ठीक है, आयु को छोड़ो या ले लो, तो घाती और अघाती दोनों बन रहे कि नहीं बन रहे? तो घाती तो बन रही ना, देखो हम कर रहे शुभ भाव। अब पाँच दिन यहाँ चलेगा लगातार, रोज छः छः घंटे, इतना सब शुभ भाव करेंगे तो ज्ञानावरण आदि चार आघाती सॉरी घाती कर्म बंधेंगे कि नहीं बंधेंगे? वो कितने पुण्य रूप है। और आघाती में मान लेते पुण्य बन जाए, लगातार छः घंटे किसी को नहीं बने, अंतर्मूल से ज़्यादा पुण्य भी नहीं बनता, पाप भी नहीं बनता, अंतर्मूल तो उसकी लिमिट है, फिर भी हम लेकर चलते हैं। तो अभी इसमें से पाप भी, पाप तो बंधा ही बंधा, पाप तो नियम से बंधेगा ही बंधा, ज्ञानावरण दर्शनावरण मोहनी अंदर है तो डायरेक्ट जीव से निमित्त बना बनता है, क्योंकि वो जीव के गुणों का घात कर रहे हैं, जिसको जीव विपाकी कर्म कहते हैं, उसका फल तो जीव को डायरेक्ट मिलेगा। और जो बाकी अघाती कर्म है उसमें भी जीव विपाकी कितने है ही है, उसके साथ कुछ पुद्गल में यानी संयोगों में उसका फल मिलता है, कोई शरीर में मिलता है, शरीर के वर्ण गंध रस स्पर्श में मिलता है, अभी शरीर का वजन कितना हल्का होगा भारी होगा उसमें मिलता है, उसके जो अलग अलग जो है ना सहन है, हड्डी कैसे होगी, क्या होगा, कलर कैसे होगा, वो सब उसमें निमित्त है, जो आपके वो DNA वगैरह है ना वो सारा उसमें कर्म में पड़ा है, डोंट वरी, हाँ जीन्स वगैरह सब उसमें अंदर आते हैं। तो कहते हैं कि ये निमित्तपना जो बनेगा पुद्गल के साथ बनेगा, देखो पुण्य प्रकृति कहाँ बन गई, अघाती में, अघाती में बन गई, घाती तो सभी पाप रूप ही है, घाती तो बन गई नियम से। अब अघाती में क्या क्या बंधा मान लेते पुण्य बंधा और पाप कर दे तो घाती भी पाप और अघाती भी पाप, और सब जो पुण्य पाप प्रकृतियों का फल तो डायरेक्ट जीव को ही मिलना है, और तो हमने इतना पुण्य कमाया उसका फल किसको मिलेगा, संयोगों में शरीर में, जीव को क्या मिला, उल्टा तो संयोगों में जो कुछ मिला ना, पैसा मिला मान लेते हैं, अनुकूलताएं मिली, उसको देख देकर, देखो गुरुदेव की भाषा में सुनना है, तो पूर्व के पुण्य के उदय में पैसा मिला और पैसा ये परिग्रह है तो उसने पाप इकट्ठा किया, पूर्व का पुण्य खर्चा किया और पाप इकट्ठा किया, ये देखो सुनना गुरुदेव की प्रवचन कितनी बार आए, वो हमने कल ही वो कारण कार्य नियम सातवीं भाग हमारे अभी चल रहे हैं उसमें आया है, बहुत अक्षरों में आया। तो यहाँ जीव को मिला क्या क्या, हम क्या कर रहे हैं, उसका फल क्या मिल रहा है, तो इसमें से छूटेंगे कैसे? आप पैसा कमाते हो वेद और किसके, हमारे खाते में जमा करते हैं क्या? नहीं, मम्मी के, अपना खाता जुदा है, पापा का खाता जुदा है, क्यों? और यहाँ यहाँ पता ही नहीं ना क्या हो रहा है, किसके खाते में क्या हो रहा है, कितना नुकसान हो रहा है, ख्याल में आती है ना, ये पुण्य कमाते हैं कि पाप कमाते हैं और क्या हो रहा है इसका कोई हिसाब ही नहीं, हमको मालूम ही नहीं ये क्या कहाँ हो रहा है, ये हमारा इसका ज्ञान हो जावे तो हम कहाँ है क्या कर रहे हैं इसका थोड़ा अंदाजा तो आ जाएगा। और हम क्या कहते हैं, नहीं नहीं हमने इतना पाप किया था पहले, अभी थोड़ा पुण्य करेंगे तो थोड़ा नली, ये मेरी मान्यता बचपन में थी, क्या इतना पाप हुआ है अभी थोड़ा पुण्य करेंगे तो इक्वल हो जाएगा प्लस माइनस, क्योंकि हम स्कूल में गणित सीखते थे ना, तो प्लस माइनस करके थोड़ा हम कितना रह गया इतना हिसाब लगाते थे, ऐसा यहाँ कोई प्लस माइनस होने वाला नहीं, पुण्य किया है पुण्य भी भोगना पड़ेगा, आप कहेंगे भोगना पड़ेगा उसमें क्या बात है, हम भोगेंगे ना खुशी से, ये पुण्य के उदय में गलगली हो रही ना, ये बंध तत्व की भूल है, हमने मोक्ष को अच्छा नहीं माना, हमने बंध को अच्छा माना। तो ये कह रहे कि पुण्य और पाप नलीफाई नहीं होते, इक्वलाइज नहीं होते, कुछ नहीं होता है, तो वो सारे उदय रूप होकर खिल जाते हैं, उदय रूप होकर ही वो नष्ट हो जाएंगे। हाँ, उसका उदय का फल नहीं भोगना है ना, तो एक ट्रिक है हमारे पास, बहुत ट्रिक है, आप हमको पूछो कहाँ जाना है, आपको क्या करना है, यहाँ से कहाँ जाना है, महाविद्या किसके पास, सिमंदर, दूसरे भगवान नहीं चलेंगे बाकी 19 हमारा कल्याण नहीं करेंगे, क्योंकि हमने हमारा निमित्त नक्की कर दिया है, ये निमित्ताधीन दृष्टि है,
यहाँ जो बात हो सकती है और यहाँ से मनुष्य में से मनुष्य के लिए जाने के लिए मिथ्या दृष्टि रहना पड़ेगा. मनुष्य आयु मिथ्या दृष्टि बांधेगा, मनुष्य मिथ्या दृष्टि मनुष्य आयु बांधेगा. हाँ, देव सम्यक दृष्टि मनुष्य आयु बांधेगी, उसमें कोई नवाई नहीं. पर यहाँ हम मनुष्य आयु फिर चाहते हैं, उसका अर्थ क्या है? मिथ्या दृष्टि रहना चाहते. और हमारे महाराष्ट्र में ऐसा कहते हैं, ये 7 जन्म यही पति मिलो, यानी वो भी महिला ही बना लेना चाहते हैं, उस वो पति को भी, दोनों ही मिथ्या दृष्टि लेना चाहते. क्योंकि मनुष्य से मनुष्य आयु बांधना रहना चाहते ना. और यहाँ पर भी हमने वो नहीं चाहते, हम तो विदेह में जाना चाहते, यानी वहाँ का मनुष्य बनना चाहते, यानी हम यहाँ सम्यकता नहीं प्राप्त करना चाहते. डिक्लेयर किया ना उसने, मालूम ही नहीं ना क्या, कौन से जीव कौन से अवस्था में कौन से कर्म बांधते हैं, किसका उदय हो सकता है नहीं हो सकता, ये सारे नियम है उसके. थोड़े नियम तो जानना आवश्यक है. आपको मेडिसिन का पूरा नॉलेज नहीं है, पूरा आपने डॉक्टरी नहीं पढ़ी है, परंतु डॉक्टर के पास जाके आप सलाह तो ले सकते हैं कि नहीं ले सकते. तो ये हमारे डॉक्टर है, कौन है? हमारे आचार्य है. हम तो उनसे सलाह तो कर सकेंगे कि हमें कल्याण करना है तो क्या उपाय है. तो उसके लिए हम कर्म की थियरी, कर्म को जानने के लिए नहीं कर रहे हैं, ये हमारा कल्याण करने के लिए इसकी बात है. तो हमने ये देखा, ये जो कर्म प्रकृति के 148 भेद हमने देखे थे. अब ये कर्म बंध होता है तो क्या होता है, इसको भी जरा देख लेते हैं. और इसमें से कोई छूटने का मार्ग होगा कि नहीं होगा? क्योंकि हमने पूजाएं तो बहुत की, अष्टकर्म दहना है, धूपम निर्वपामी तीसरा, कितने क्यों आश्चर्य, कितना धूप कितना खोया. हम कहते हैं धूप खेने से मिल गया हमको, क्या मिला? कितने कर्म नष्ट हो गए. हमारे यहाँ आते बहन, एक बहन कहते हमारे यहाँ तो केवल अंतराय कर्म की इतने किसकी होती, वेदनी की, वो भी असाता की, और किसकी? वेदनी की करते, अंतराय की भी. हाँ, क्या करते हो? हम फोन करते हैं और पैसा भेजते हैं. तो गांव में हमारे कोई वहाँ पंडित पुजारी होते हैं विद्वान, वो वहाँ पूजा कराते हैं, किसकी? वेदनी की. क्या करें, ये सब मान्यता में पड़ा हुआ है. तो यहाँ हमने ये बात देखी. देखो, आपको मैं आपके पास पंचलब्धि पुस्तकें अभी आई है ना, उसमें से लिखाते हैं. क्योंकि आप कहेंगे आप खाली पढ़ रहे हैं और अब कहाँ से क्या हो रहा है पता नहीं है. 9 नंबर का पेज पहले निकालना, ये हमने हमारी बात हुई है, फिर भी हम देखते हैं. देखो यहाँ से दूसरा पैराग्राफ है, हिंदी में मैं बता दूँ, किसी के पास गुजराती है तो ढूंढ लेना आसपास. प्रत्येक जीव अनादि से ही कर्म से बद्ध यानी बंधी हुई अवस्था में पाया जाता है. गुजराती आर्ट. ऐसा कभी नहीं होता कि जीव पहले शुद्ध था और बाद में उसने कर्म को बांधा हो. जिस तरह अभी इसके लिए उदाहरण क्या दिया, सोना में जो सुवर्ण, सोना का जो सुवर्ण पाषाण खदान में मिलता है, प्योर फॉर्म में नहीं, वो मिट्टी से मिली जुली अवस्था में, बाद में उसके ऊपर प्रोसेस करते, उसको तपाते, उसमें से शुद्ध सोना अलग निकालते, मिट्टी कालना वगैरह नष्ट हो जाती. ऐसे ही जीव और कर्म अनादि से ही एक दूसरे से बद्ध अवस्था में पाए जाते हैं, फिर भी दोनों द्रव्यों का अस्तित्व भिन्न ही रहता है. क्यों अस्तित्व भिन्न रहता है? आज सुबह सुना आपने सबने, सत्ता ये द्रव्य का लक्षण है. मैं जीव द्रव्य हूँ तो मेरी सत्ता मेरे में मेरे कारण है. मेरी सत्ता के लिए किसी परद्रव्य की आवश्यकता नहीं है. लोग क्या समझते हैं, अरे जीव को ये शरीर चाहिए कि नहीं चाहिए, बोलो, नहीं चाहिए. और अन्न पानी हवा सब चाहिए कि नहीं चाहिए? तो कहते एक द्रव्य की सत्ता के लिए दूसरे द्रव्य से कुछ लेना देना है. प्रत्येक द्रव्य की सत्ता अपने से है, सत्ता भी अपने से है, उसका परिणाम भी अपने से है. दूसरे द्रव्य की कोई आवश्यकता नहीं उसको परिणमने के लिए. तो हमें मोक्ष प्राप्त करने के लिए तो चाहिए ना कोई सच्चे देवगुरु शास्त्र, तो चाहिए ना? चाहिए, बोलो, नहीं चाहिए. आवाज़ नहीं उठती, नहीं चाहिए वाली. देखो निमित्त हो गया और हम उसको देशना लब्धि में बिल्कुल उसको देखेंगे भी, उसके बिना नहीं होता ये भी कहेंगे, फिर भी वो निमित्त के कारण नहीं होता है. निमित्त के रहते हुए निमित्त से परिद्रव्य में कुछ नहीं होता, ये पहले में पहले नक्की कर. ये जो सारे सिद्धांत है ना, उसको लेकर हमको ये आगे चलना है. नहीं तो
एक बार आप निमित्त का निषेध नहीं करें। निमित्त से परद्रव्य में कुछ कार्य हेरा फेरी होता है, इस मान्यता का निषेध करें। निमित्त तो होता ही है, परंतु फिर भी कार्य है वो उपादान से, जीव की अपनी योग्यता से होता है। जीव की कहो या पुद्गल की कहो, प्रत्येक द्रव्य स्वयं में रहते हुए अपने से परिणमित होता है, ये पहले में पहले नक्की करना है। और इस द्रव्यानियोग के सिद्धांत को रखकर हमको आगे बढ़ना है। देखो यह क्या कहते हैं, दोनों द्रव्यों का अस्तित्व भी नहीं रहता। तुम तो जानती ही हो कि कर्म पुद्गल द्रव्य है, क्यों? वो कर्मानुवर्गना से बना है, और कर्मानुवर्गना नामक पुद्गल स्कंदों से वह बना हुआ है। कर्म बांधना अर्थात कर्म का बंध होना, जीव स्वयं में स्वयं की योग्यता से मोह राग द्वेष रूप परिणमन करता है, उस समय कर्मानुवर्गना कौन सी, उसी क्षेत्र में स्थित कर्मानुवर्गना नहीं लिखा है, समझना, उसी जीव प्रदेशों में जो वहाँ कर्मानुवर्गना पड़ी है आकाश के प्रदेशों में, उसकी बात है यहाँ पर। स्वयं कौन, स्वयं कर्मानुवर्गना, स्वयं की योग्यता से कर्म रूप अवस्था धारण करती है। उनका जीव के साथ समुश्लेष संबंध है। ये समुश्लेष क्या होता है नहीं समझे, जैसे हमने वस्त्र पहने या आपने स्वेटर पहने, दोपहर में क्या हुआ, जरा गर्मी हुई तो निकाल के गर्मे रूम में छोड़ के आ गए, आपके साथ उसका संयोग हुआ था, पर हमने उसको छोड़ा। कुछ गहने पहने हैं वो तो छोड़ के आए। अरे शरीर की भी बात है, शरीर तो इस भव में यहाँ छोड़कर चले जाएंगे, पर वह में दूसरा शरीर धारण करेंगे। ये कर्मों के साथ कैसा संबंध है, संश्लेष संबंध है। आप दिल्ली से आए तो वहाँ कर्म छोड़ के आए कि लेके आए साथ में, आप नहीं लाए हो, वो कर्म अपनी योग्यता से आए, पर हम कहेंगे हम जहाँ जीव है वहाँ उसका कर्म है, तो उसके साथ कैसा बंध हुआ है। जब तक वो उदय में आकर निकल नहीं जाता है, खिर नहीं जाता है, तब तक उसके साथ जो संबंध बना है उसको भी संश्लेष संबंध है। देखो एक बात ख्याल में रखना, जीव जो कर्मानुवर्गना कर्म रूप होती ना, वो मात्र जीव के प्रदेशों में स्थित है वही होती है, परंतु जिस समय कर्म का उदय होकर कर्म परमाणु छूट जाते हैं तो लोक के किसी भी कोने में जा पहुँचते, भले वो शरीर के परमाणु में या कर्म के परमाणु, ऐसे बाहर से आते ऐसा नहीं है, वहीं से वो कर्म रूप होते हैं, परंतु छूटते समय उधर ही कुछ रह सकते हैं या पूरे लोक में कहीं पर भी जा सकते हैं। तो देखो संश्लेष संबंध है, अर्थात जीव के असंख्यात प्रदेशों में, हमने देखा है कि प्रत्येक द्रव्य का कौन सा कितना प्रदेश होता है, हमने सुना है समझा है, तो असंख्यात प्रदेशों में यह कर्म कैसा संबंध है उसका, एक क्षेत्रावगाह, यानी क्या है, वो पूरे जितने जीव के प्रदेश है उसमें यूनिफॉर्मली स्प्रेड हो जाते हैं सर्वत्र। बाद में हम कहेंगे कि आपको वो निषेक रचना वगैरह स्थिति की बताएंगे, कोई अभी 7000 वर्ष के बाद उदय में आने वाला है, कोई 70 कोड़ा कोड़ी बात, परंतु वो कर्म यहाँ कोई निषेक कतार में खड़े नहीं है, वो सारे जहाँ वहाँ फैले हुए, क्योंकि इतने अनंतानंत है और जीव का तो आकार इतना सा है, जैसे आपने सुना वन्नीबोध कितना है, तो आंखों से दिखाई भी नहीं देगा, अरे माइक्रोस्कोप में भी नहीं दिखेगा, तो इतना वो निबोध का शरीर इतना छोटा है, और एक शरीर में जीव कितने हैं, अनंत, और अनंतों के सत्कर्म भी एक ही हो गए ना, हरेक के कर्म अलग, और हरेक के कर्म अलग है, वो कितने क्षेत्र में से नया कर्म धारण करेंगे, उतने ही क्षेत्र में से, तो उसमें कितना होगा, प्रत्येक समय में उतने क्षेत्र में से वो नया नया अपना कर, क्योंकि अनंत जीवों का अपने अपने परिणाम जुदे, वहाँ अनंतों का अपना अपना कर्म ग्रहण जुदा, वो मरेंगे तो अनंतों की जो अलग अलग वेरिएशन हो जाएगी, अपना अपना कर्म लेके वहाँ से निकलेंगे, इसकी परमाणु की अनंतता ख्याल में आती ना, इससे देखो उसकी अनंतता नहीं, वो जानने वाले हम हैं। हमें तो दूसरों की अनेकता लगती है, पर यहाँ बारम्बार अपने ज्ञान पर चला जाना, अपने स्वभाव पर। तो कहते हैं कि असंख्यात प्रदेशों में यह कर्म एक क्षेत्रावगाह, यानी जीव के प्रदेश है और उसी आकाश के प्रदेश में कर्म फैले हुए, उसको क्या कहेंगे, एक क्षेत्रावगाह संबंध। विवक्षित काल के बाद कर्म फिर से अकर्म रूप होते हैं, जिसको हम कहेंगे उसकी स्थिति पूरी हुई और वो उदय आकर खिल गए, उसके ना की है कितने की स्थिति के बाद हो जाएगा, तो उसको कहेंगे कर्म का उदय हुआ, अथवा उसका दूसरा नाम क्या है, निर्जरा मुनि। पर ये निर्जरा मोक्ष मार्ग वाली निर्जरा नहीं है,
हर समय में जो उदय रूप होकर खिल जाते हैं उसको भी निर्जरा कहेंगे, पर हम जिसको संवर निर्जरा वाली निर्जरा कहते वो यह नहीं है, इसको हम उदय ही नाम रखेंगे। ये सामान्य निर्जरा है। देखो नीचे, कर्म के उदय के समय कर्म का फल मिलता है, उस फल में जीव अनिष्ट अनिष्टपना की कल्पना करती, क्या करते हैं? कर्म का उदय तो हर समय चल रहा है और वो जीव के ख्याल में भी आता है, जो कोई संयोग उसके मिल रहे हैं, जो कोई राग द्वेष के परिणाम हो रहे हैं, जो कोई शरीर की रचना हुई है, उसके तो सब ख्याल में तो आ रहा है। भले उसको ये नहीं मालूम कि ये कर्म के उदय का फल हो रहा है, परंतु उसमें वो क्या, उसको तो जानने में तो आ रहा है, तो जानने में आ रहा है, उसकी तो अज्ञानता चल रही है, क्या ये शरीर में और ये मेरी इच्छा है, ये मेरे लिए अनिष्ट है, तो उसमें क्या होता है, राग द्वेष के मोह के परिणाम चलते रहते हैं, उस स्वरूप क्या होता है, नए कर्म और बनते हैं। यानी जब तक मिथ्यात्व है तब तक यही चलेगा, जिसको हम रहट कहते, रेट क्या कहते हैं, मराठी में कहते हैं रहाट गाड़गो, नहीं समझे? उसके जो छोटे छोटे होते हैं ना, जैसे घूमते रहते, नीचे जाते पानी से भर के आते, ऊपर फिर उल्टा होता है, तो ये हमारा ऐसा ही चल रहा है अनादि से, कर्म बांधते रहते उसके फल भोगते, फिर नए कर्म बांधते, वो चल रहा है। तो कहते हैं कि नित्य नया कर्म बनता रहता है। अभी ये बात की बात हम पढ़ लेना, देखो अभी आगे आते हैं नंबर 11 नंबर के पेज पर। हाँ, ये कर्म प्रकृतियों के नाम यहाँ बताएंगे, सेकंड पैराग्राफ। सामान्यपणे हम कहते कि कर्म बंधा या कर्म उदय में आया, परंतु उन कर्मों की विभिन्न आठ जाति है, उनके स्वभाव अर्थात प्रकृति, हम कहें ये गर्म मिजाज कह सकेंगे, इसकी प्रकृति कैसे गर्म है, क्यों मनीषा बेन? तो कहते हैं ये क्या, प्रकृति ने स्वभाव, तो प्रत्येक कर्म का अपना अपना जो फलदान शक्ति उसकी जो जैसी है, तो उसको स्वभाव ने प्रकृति कहते हैं, उसके कार्य भिन्न भिन्न है, उसको कर्म प्रकृति कहते हैं। इन आठ कर्म प्रकृतियों को मूल प्रकृति कहते हैं, हमने इनके नाम अभी देखे थे, फिर यहाँ से पढ़ रहे, ज्ञानावरण दर्शनावरण मोहनीय अंतराय वेदनीय आयु नाम और गोत्र, इसी को हमने दो में विभाजित किया था, कौन से दो, भाति और अभाति, यहाँ तक होगी बस। अब ये स्वभाव के अनुसार इसकी चर्चा करेंगे, वो हमने कर दी है। ज्ञानावरण का अर्थ क्या होता है, ज्ञान पर आवरण, यानी वो आत्मा का घात करता है, गुणों का घात करता है, कथन आता है, परंतु ज्ञान की हीनता होती है। देखो कर्मों की भाषा बताएंगे हम, कर्मों की बातें बताएंगे, परंतु सर्वत्र ये बात नक्की करना है कि जीव की जो ज्ञान की हीन अवस्था हो रही है उसके अपने कारण हो रहे हैं, और ज्ञान का यहाँ विकास हो रहा है किसके कारण, अपने ही कारण, वहाँ सामने निमित्त रूप से होगी। जैसे अभी हम पांच लब्धि के बारे में कुछ नहीं जानते थे, फिर हमने वो लब्धि सार से अभ्यास किया तो कुछ कुछ बातें समझ में आने लगी, तो पहले नहीं जानते थे अभी जानने लगे, किसके कारण, ज्ञान के अपने कारण, ख्याल में आए? सामने निमित्त होता है, पर निमित्त उस दूसरे के पर्याय में कुछ नहीं करता है, पहले ये नक्की करो। फिर भी हम उन कर्मों का यहाँ ज्ञान कराएंगे, क्यों, क्योंकि उसमें समय दर्शन होता है, तो इसमें क्या क्या परिवर्तन होते हैं कर्मों में, वो सब बातें हमें ख्याल में आ जाती है। अभी ये जो ज्ञानावरण दर्शनावरण वगैरह थोड़ा आगे बढ़ते हैं, क्योंकि जो कठिन विषय है ना उसको थोड़ा लेना चाहते हैं, आना आगे 15 नंबर के पेज पर। ये भी नाम हमने सबके लिए देखे थे, देखो जहाँ ज्ञानावरण कर्म की पांच उत्तर प्रकृतियाँ लिखी वहाँ से देखना, उसके नाम क्या है, मति ज्ञानावरण, श्रुत ज्ञानावरण, अवधि ज्ञानावरण, मन पर्य ज्ञानावरण, केवल ज्ञानावरण। अब नीचे आते हैं दर्शनावरण के, यहाँ पर हम देखते हैं उसमें 9 है। पहले जो हमने 4 दर्शन मालूम है उसके आगे आवरण शब्द जुड़ा, और बाद में उन्हें 5 निद्राएं भी देखी, तो चक्षु दर्शनावरण, अचक्षु दर्शनावरण, अवधि दर्शनावरण, केवल दर्शनावरण, और निद्रा नाम की 5 प्रकृति जुदी है, स्त्यान वृद्धि, निद्रा निद्रा, प्रचला प्रचला, निद्रा और प्रचल, यहाँ तक समझ में ही बात, यानी वो उसमें उदय में क्या क्या होता है, तो जरा पेज नंबर 16 पर आना। स्त्यान वृद्धि दर्शनावरण कर्म के उदय में जीव को गाढ़ निद्रा आती है, जगाने पर भी नहीं उठता, सोते रहता है, नींद में अनेक कार्य करता है। आपने सुना होगा नींद में उठकर वो घर
ताला खोलकर बाहर भी चला जाता है, ऐसे भी होते हैं, सुने होगी आप, देखे भी। अच्छा ये निद्रा निद्रा कर्म के उदय में क्या होता है, आंखें खोलने में असमर्थ रहता है, यानी वो नींद की गहराई बताती, स्थान बुद्धि टॉप मोस्ट उसकी नींद की गहराई है, उसको कुछ पता नहीं चलता है। प्रचला प्रचला कर्म के उदय में नींद में मुंह से लार बहती है, हाथ पैर हिलते हैं। निद्रा कर्म के उदय में चलने वाला खड़ा रहता है, खड़ा था वो बोल बैठता है या लेट जाता है। मद खेद, खेद यानी जो श्रम हुए ना आदि मिटाने के लिए वो सोता है। प्रचला कर्म के उदय में जीव आधा अधूरा सोता है, सोते हुए भी थोड़ा थोड़ा जानता है। देखो ये जो स्थान वृद्धि निद्रा निद्रा और प्रचला प्रचला है ना, मैं कहती हूँ अभी सो लो अच्छी तरह से, क्योंकि यहाँ से सब पुण्य करके देव में जाने वाले हैं। वहाँ ना स्थान वृद्धि का उदय होता है, ना निद्रा निद्रा का होता है, ना प्रचला प्रचला का होता है। तो ये नींद का सुख यही भोग लो, मैं कहती हूँ ना देवों में इसका उदय है, ना नारकियों में होता है, और ना किसी अपर्याप्त अवस्था में होता है। इंद्रिय पर्याप्ति पूरी होने पर ही इसका उदय शुरू हो जाता है, बाकी निद्रा प्रचला का तो उदय सबको रहता है। अब आगे बढ़ते हैं। मोहनीय कर्म के दो प्रकार कौन से देखे हमने, दर्शन मोहनीय और चारित्र मोहनीय। उनमें दर्शन मोहनीय की तीन प्रकृति देखी। देखो ये तीन प्रकृतियों का नाम बहुत बार आने वाला है, जब जब समय दर्शन प्राप्त होता है तो इसमें क्या क्या बातें होती है, इसलिए इनके नाम हमको परिचित इनसे हम हो जाते हैं अभी। तो मिथ्यात्व, सम्यक मिथ्यात्व और सम्यक कर्म। तो अनादि से ही जीव मिथ्या दृष्टि यानी कि अज्ञानी है, उसको अपने स्वरूप की पहचान नहीं है। तो मिथ्यात्व कर्म का उदय भी हर समय चल रहा है, और वो हर समय मिथ्यात्व कर्म बांध भी रहा है, और जब तक ऐसी बात हो रही है अभी उसको सम्यक दर्शन नहीं है। तो हर समय पुराने तेने पहले से बांधते आ रहे हैं ना अनादि से, तो हर समय उदय चलेगा कि नहीं चलेगा, चलेगा। तो उदय चलेगा तो बंद होगा कि नहीं होगा, होगा। तो अभी उसमें से छूटने का मार्ग क्या है, उदय है तो बंद है, बंद है तो फिर वो चल रही चलती जाएगी। तो इसमें क्या होना चाहिए कि जो उदय हो रहा था कैसे भी करके थोड़ा उसको रोकना पड़ेगा। तो उदय थोड़ा रुक जाएगा तो यहाँ जीव भी मिथ्या तो नहीं करेगा, तो उसको समय तो का चांस है। तो इसके लिए क्या होता है, कैसे होता है, उसकी चर्चा हम करेंगे। ये पंचलब्धि के प्रकरण में उसी की चर्चा करनी है। तो कहते हैं ये मिथ्या तो समय मिथ्या तो और समय प्रकृति। अब नीचे आते ये हमने सब सुने हैं, यानी अभी पढ़े हैं 25 प्रकृति चारित्र मोहनी के, उसके भी नाम देखे। देखो ये अनंतानुबंधी के, अप्रत्यक अनावरण के, प्रत्यक अनावरण संज्वलन के, ये चार चार हरे के, क्रोध मान माया दो। देखो एक विशेषता है, जीव या तो अभी मिथ्यात्व अवस्था की बात करते हैं, क्रोध कर रहा है, तो कौन सा क्रोध कर रहा है, अनंतानुबंधी का क्या अप्रत्यक्ष वाला, चारों का क्रोध कर रहा है। तो अनंतानुबंधी अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष संगलन चारों क्रोध का उदय चल रहा है, पर बंद किसका कर रहा है, चार चौक 16 का, यानी कर रहा है क्रोध और बांध रहा है क्रोध मान माया लोभ सभी के परमाणु, चार गुना चार 16 के। लोभ करते समय भी 16 बन रहे, मान करते समय भी 16 बन रहे, मिथ्या दृष्टि की बात कर रहे, तो कौन सा करना अच्छा है। हम तो लेबल लगाते ये बहुत क्रोधी है, बहुत लोभी है, अरे पर और किसी को कायम क्रोध नहीं होता है, ये क्रोध मान माया लोभ उसकी लिमिट है, अंतर्मुख से अधिक कोई भी एक कषाय नहीं चलती, और वो नियम से पलट पलट कर होती ही होती है चारों में। हाँ कभी वो तो क्रोध की मात्रा बाहर से दिखती है हीना दिख वगैरह, उसकी बात अलग है, परंतु होते सब जीवों को क्रोध मान माया लोभ चारों हो रहे, भले वो देवगति का जीव, देवगति की बात करें स्वर्गों की, नारकी हो मनुष्य हो या तीर्यंच हो, सबके ये चारों ही बातें चलेगी चलेगी, क्रोध मान माया लोभ, परंतु बंधेगे सबके सब एट ए टाइम। 16 का बंध होगा वहाँ पर। हाँ अब अंतराय की 5 प्रकृति देखिए कौन सी है, दानांतराय लाभांतराय भोगांतराय उपभोगांतराय वीर्यांतराय। नीचे देखते वेदिनी कर्म की 2 उत्तर प्रकृतियां हैं, साता वेदिनी और असाता वेदिनी। देखो साता असाता में क्या होता है कि जो जीव किसी संयोगों का लक्ष्य करके उसमें सुख बुद्धि करता है। अभी ठंड का सीजन है, मौसम है, और ये पंखा चल रहा है,
तो असत्ता का उदय किस आता का? पंखे का चलना ठंडी में असत्ता का उदय हो गया और पंखे का चलना गर्मी में असत्ता का उदय। तो पंखे को क्या करना चाहिए? तो मेरा प्रश्न है, पंखे का चलना किस कर्म के उदय से हो रहा है? बोलो नवल बोलो, उबली से है ना। पंखे का जो घूमना है कौन से कर्म के उदय में हो रहा है? अपने आप देखो, पुद्गल के किसी भी कार्य के लिए जीव का कोई निमित्त नहीं है, नहीं समझे? जीव की अवस्था में कर्मों का और पुद्गल का निमित्त बनेगा, पर कर्म की किसी अन्य की पुद्गल की किसी अवस्था में जीव का कोई निमित्त नहीं कहा है। शास्त्र ने उसको कालकरण कहा, याद है इसी में पंचासिका में बात आई। कालकरण में उसके काल द्रव्य निमित्त है, उसमें कोई जीव को निमित्त पने में भी नहीं लिया। और हमें लगता है हमके घर के सारे पुद्गलों के कार्य हम स्वयं करते हैं, नहीं समझे? रोटी बनाते हैं, और खाकरा, अच्छा खाकरा। जब तक हम वो बच्ची से बराबर नहीं रखते थे उसे कोई उठाता नहीं उसको। तो हमने क्या माना है वो सारा कार्य हम कर रहे हैं। यहाँ क्या हो रहा है देखो, यानी साता के उदय में जीव ऐसे संयोगों को लक्ष्य, क्योंकि उसका मोह पड़ा है, मोह ही जीव को ही होगा। क्योंकि साता असाता अभी केवली भगवान को सभी पदार्थ ख्याल में आ रहे हैं, तो उनके कौन से पदार्थों को देखकर साता रूप उदय उत्सुक हो रहा है? अरे वो तो आत्मिक आनंद सुख का वेदन कर रहे हैं। वो साता या असाता जो कुछ सत्ता में पड़ा था ना, पूर्व में बंधा हुआ, वो धूल जैसे पड़ा है, उसका कोई उसके उदय में कोई सुख दुखी की बात उनके नहीं हो रही है। ये बात यहाँ बता रहे, ये हम उस चीज को विषय करके वहां हम उसमें कल्पनाएं करते हैं सुख दुख की, नहीं समझे? मोही जीव जहां मिथ्यात्व अज्ञान पड़ा है और ये इष्ट अनिष्ट पदार्थ भाषित हो रहे कि ये मेरे लिए अच्छा है, ये मेरे लिए बुरा है, तो ये कल्पनाएं करता है। देखो इस जीव की तो सृष्टि जो है ना, वो सुख है, हमने पुस्तक पढ़ी है सजानंद जी की, तो उसमें आया है कि जीव का संसार कितना है। वो अन्य जमाति मानते कि इसने ईश्वर ने सृष्टि की उत्पत्ति की, और ये स्वयं ईश्वर है। क्या किया उसने? सृष्टि उत्पन्न की, कौन सी? अपने विकल्पों की। उसका संसार कितना है? अपना विकल्प जितना है। उसने मान लिया ये अच्छा है ये बुरा है, और उसके लिए वो संयोगों को अनुकूल और प्रतिकूल करने की कोशिश करते। संयोगों की जो अनुकूलता प्रतिकूलता अपने स्वयं की योग्यता से बनने हैं, बिगड़ने हैं, जैसे होने वैसे ही होंगे, परंतु इस जीव के सारे मेहनत सारे विकल्प उसको ठीक ठाक करने में लगते रहते, और इसी में अपना पूरा मनुष्य भव उसका खो जाता है। वो कोई अपने हाथ की बात नहीं। यहाँ क्या हो रहा है, साता के उदय में वो जिसको अनुकूल लगते है उसका लक्ष्य करके ये जीव सुखी अनुभव करता है, सुखी मानता है, अनुभव करता है, मानता है। और असाता का, क्योंकि साता और असाता का उदय भी और बंद भी अंतर्मूर्त अंतर्मूर्त में पलटता है, तो उसके सभी संयोग अनुकूल है, तो साता ही साता रहनी चाहिए थी, तो असाता क्यों होता है? अच्छे से मजे से लड्डू खा रहा है और फिर इसमें किसी का फोन आया, अमुक इसका एक्सीडेंट हुआ, तो क्या हुआ अभी लड्डू का क्या हुआ? तो वो मुंह में रहते हुए असाता का उदय कैसे शुरू हुआ? अभी उसका अन्य किसी घटना का उसने लक्ष्य करके अभी दुख रूप परिणमित हो रहा है। ये साता और असाता उसके अपने मोह राग द्वेष के कारण होते हैं, तो ये उसका फल मिलता है। हम कहने के लिए कहेंगे अच्छे संयोग मिलते हैं, बुरे संयोग मिलते हैं, नहीं तो सारे अमीर है उसी को साता का उदय करना पड़ता है, और बाकी जो गरीब है दीन दुखी है उसको असाता का कहना पड़ता है। ऐसा नहीं, नरक में भी साता असाता का अंतर्मूर्त अंतर्मूर्त में पलटता है, देवों की भी पलटता है, समझ में आई? बंदगी और उदय भी। देखो नाम कर्म की त्राणवी प्रकृति है, उसकी बात में करते हैं, पहले गोत्र कर्म को देख लेते, उच्च गोत्र और नीच गोत्र। अब जो नाम कर्म की बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है ना, वो 18 नंबर के पेज पर दी है, तो उसके लिए शॉर्ट में याद रखना है तो वहाँ वो भी ट्रिक बताई होगा। 93 के बदले 42 नाम अगर आप ख्याल में लेते हैं, तो उसमें हम गति नाम कर्म कहने से चार गतियाँ होती मालूम है, जाति नाम कर्म से एक इंद्रिय द्विंद्रिय तीन्द्रिय चतुर्द्रिय पंचेंद्रिय जाति, इसमें से एट ए टाइम कोई एक गति बन देगी,
कोई एक जाति बनेगी, एट अ टाइम दो चार नहीं बनेगी, अंतर्मुहूर्त के बाद पलट पलट कर बन सकती है गति जाति। फिर शरीर पांच है, कौन से? तेजस कारमान तो हर समय बंधेंगे, परंतु औदारिक शरीर जब मनुष्य गति बांध रहा है, तीव्रंश गति बांध रहा है, तो औदारिक शरीर का बंध करेगा। जब देवगति नरक गति बांध रहा है तो वैकृत शरीर का बंध करेगा। एक आहारक शरीर भी होता है, उसी नाम के बंधन और संघात होते। उसका कार्य क्या है देखेंगे दोपहर के प्रवचन में, अभी उसके नाम देख लेते। संस्थान होते हैं तो शरीर का जो आकार है उसको संस्थान नामकरण कहते हैं। वो वहाँ जाने पर शरीर ग्रहण करते हैं नया शरीर, तब वो संस्थान नामकर्म का उदय होता है, उस आकार वाला शरीर बनता है। सहनन में हड्डियों की मजबूती, उसके नाम क्या है क्या हम देखेंगे। अंगोपांग यानी जो द्विंद्रियादि जीव है उसमें वो शरीर के अंग और उपांग यानी अवयव और उसके छोटे छोटे अवयव। फिर स्पर्श रस गंध वर्ण उसके जो भेद है, ऐसे नाम कर्म है, और उस नाम कर्म के उदय में शरीर के जो परमाणु ग्रहण होते हैं उसका जो वर्ण रस वगैरह बनता है उसके कारण हिंसा बनता है। गत्यानुपूर्वी यानी मोड़ वाली विग्रह गति में उसका कौन सा आकार है उसकी बात है। विहार गति यानी जो त्रस जीव उनका जो चलना है उसमें प्रशस्त और प्रशस्त दो भेद होते हैं। अगुरु लघु में ना हल्का ना भारी ऐसा शरीर बनता है, उसको अगुरु लघु नाम कर्म कहते हैं। उपघात यानी अपना ही घात करे ऐसा जो कर्म है उसको उपघात कहते हैं, और परघात में निमित्त है उसको परघात कहते हैं, यानी शरीर के ऐसे अवयवों की वहाँ रचना हो जाती है। उच्छ्वास नाम कर्म में वो पर्याप्त जीव श्वासोच्छ्वास करते उसमें ये निमित्त है। आतप और उद्योग, आतप है वो तो पृथ्वी का एक जो सूर्यबिंब के पृथ्वी का एक है, उसमें आतप नाम कर्म का उदय है। और उद्योत नाम कर्म वो तो एकेंद्रीय से पंचेंद्रीय तक तीर्यंचों में होता है। ये त्रस नाम कर्म द्विंद्रियादि सारे त्रस कहलाते हैं, एकेंद्रीय को स्थावर कहते हैं, उनके लिए वो स्थावर नाम कर्म का उदय होता है। बादर और सूक्ष्म जो प्रतिघात वाला शरीर है, दूसरे से रोका जाता है स्थूल टाइप का, उसको बादर कहते हैं। और जो सूक्ष्म वैरायटी है शरीर की, सूक्ष्म वैरायटी जैसे आपको जो मोबाइल के आपके यहाँ रेंज नहीं है तो क्या नहीं है उसका जो रेस उसके वो नहीं आते तो कैसे सूक्ष्म परिणाम है इस तरह, वो शरीर भी सूक्ष्म होते हैं। एक होते हैं पर्याप्त और अपर्याप्त, जिसकी एक भी पर्याप्ति पूरी नहीं होती वो अपर्याप्त नाम कर्म वाले हैं, और जिनकी पर्याप्ति पूरी होकर फिर यथायोग्य काल में फिर दूसरा भाव धारण करेंगे वो है पर्याप्त जीव। प्रत्येक और साधारण, एक जीव और एक शरीर उसको कहेंगे प्रत्येक शरीर, और एक शरीर और जीव अनंत जो निबोध हम जिसको कहेंगे वो साधारण शरीर वाले होते हैं। वो स्थिर अस्थिर इसका हम कार्य बाद में पढ़ेंगे, शुभ अशुभ, शुभ व दुर्भग ये जोड़ी जोड़ी में है, उसमें से आयधर किसी का उदय होगा आयधर किसी का बंद होगा। सुस्वर दुस्वर, आदय अनादय, यशस कीर्ति अयशस कीर्ति, तीर्थंकर और निर्माण, ये अलग अलग जो नाम कर्मों के जो अलग अलग नाम है, तो यथायोग्य उन प्रकृतियों का बंध होता है और यथायोग्य उनका उदय कहाँ हो जाता है। कौन से उन्हें समय दर्शन होने पर इसमें से कुछ प्रकृतियाँ बनती ही नहीं है, अति अप्रशस्त है वो नहीं बन रही, ऐसे उसके संबंध में जो कुछ नियम है, क्योंकि आगे जब हम कहेंगे कि जब तत्व विचार करता है तो इतनी कर्म प्रकृतियाँ नहीं बंधेगी वगैरह वगैरह, तब इनके नाम हमको उस समय काम आने वाले हैं। इसलिए इन सबके ये याद नहीं होगी, उसकी चिंता नहीं करना है, अभी सुनना है आपको, और हम उसको फिर रिपीट नहीं कर सकते थे, कोई चिंता की बात नहीं, हमको समझना है और विषय समझ कर ही हम आगे बढ़ेंगे। अब हम दोपहर में मिलेंगे और इसी की चर्चा आगे भी बढ़ाएंगे, अभी यहाँ रुकते हैं। बोलो 2400 भगवान की।